सुबह सुबह ही आखिरकार ऐसा क्या हो गया कि मेरे को फौरन जाना पड़ा। सुप्रभात दोस्तों, मुझे सुबह सुबह काम मिल जाता है अपने खेत पे घुसे हुए जानवरों को भगाने का। तो फिर क्या था, मैं अपनी धनों की चाबी उठाकर निकल पड़ता हूँ खेत की तरफ। रास्ते में चलते चलते सुंदर सुंदर नजारों का मजा लेते हुए पहुंच जाता हूँ अपने खेत की तरफ। लेकिन यहाँ पे जैसे ही पहुंचता हूँ तो मेरे को क्या दिखता है, यहाँ तो कोई जानवर ही नहीं है। और इस खेत में कर रखी है सरसों की बुआई, देख सकते हो कुछ इतनी बड़ी भी हो सकती है। फिर अब निकल पड़ते हैं अपने दूसरे वाले खेत की तरफ। तो यहाँ पे अपनी धनों को स्टार्ट करके पहुंच जाते हैं अपने दूसरे वाले खेत की तरफ। और इधर भी आता हूँ तो यहाँ पे भी मेरे को कोई जानवर नहीं दिखता। और इन खेतों में कर रखी है लहसुन की बुआई, देख सकते हो कुछ इतने बड़े हो चुके हैं। फिर क्या था, थोड़ी देर घूमने के बाद हम निकल पड़ते हैं अपने घर की तरफ। और मिनी व्लॉग्स के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें।